मेरे वैसे नहीं ऐसा बीड़ी लगाया लैंटर वाला करता लैंटर वाला करता नहीं हेलो कर दे। अच्छा हेलो है ऊपर चिकन बना था भाई, पीछे सनसेट। मैं तो फोटो दिखिया, मैंने फोटो लाया थे हाँ बस सही समझे। सनसेट नीचे भाई तगड़े नजारे। लास्ट घर जेड़ा गराल है ऊपर हां गराल ऊपर गराल है तो थल्ले घर है हां ते थल्ले घर है थल्ले लैंटर वाले से मैं घर तैयार हुई है भाई चिकन मसाला। चिकन लगे बनना थोड़ी बात नहीं थी भाई भाई एक ओपन में चिकन तैयार हो रहा है, बाकी पार्टी तैयार है। आई जा टाइम में दे, इनविटेशन ओपन है भाई। चिकन तैयार होगा बाबे ढंग ने आगे बढ़ ला। ये बंदा बाबा आग नहीं वाला है टाइम में है मारदा का नहीं बोलते मारदा ना खड़पा के टाइम में दे चलियो आ। राड़ा तैयार है सेटिंग करे ये करे कालू ने बराबर ही होने दा फोटो ले भी मुंडे लेना भाई। रात हुई हो रात ने नजारा भी देख लिया। नहीं खा तो रहा बाबे गलिया चल जे चल पड़ा ऊपर रोटी खाने बस पता है कदे ऊपर गया तो मां हो जाए। स्माइल दे बाबे। बाबे बोटी बोटी स्माइल दे। मोटी घंटा मां को छड़े देना भाई, ये मां को बना देता ए बोटी है न भाई। मेन बोटी दान मां को दे चले टमाटर रखे हो। गलत बंदे बोटी बोटी दे दी मैं पाया मसाले को नहीं पाया मैं पायो। ए बहस होई है भाई, दो ही बोटियां ची एक बोला मेरा ब्रदर हम क्या ना तेरे नीति सुन बनाई के देता कौन कौन सेक्टर चिकन तुम बनाया आड ई आडी कंपनी दी की आडी मोबाइल कंपनी बंद हुई मैं हुन दी तक यार थोड़े दिन तो पक्का दिन नहीं हुए पक्का ना क्या क्या पाया सब क्या सब कुछ क्या पाया कोटिंग चार्ज लगी डायरेक्ट हां ठीक है ना। बोटी नंबर 2 नहीं बोटी नंबर 1 2 तो छेड़े देना आया फूका मारना बोटी में फूक कर रखे ओती देरा दे मंडी लग रही सब्जी मंडी ये सब्जी मंडी हां काल काली की परमाणु के मंडी मंडी इससे आगे रोड जाता नहीं ओती से मेरे पे ए भाई देसी तरीके ने चिकन बना था कने ये देसी लान चलियो कने आंधी अंग्रेजी भी है। अंग्रेजी भी रखी तू दारू दहना नहीं चाहिए यूट्यूब पर आप इंदे भी नहीं हाँ एक प्याज है आइया भाई देसी तरीके से चिकन बना था कने चिकन बने बहुत बढ़िया तिलू अजे हां बड्डू में तिलू चिकन बड्डू चिकन चिकने रंग दिख लिया खुदे बड्डू है ना तू कुकर कने व्यू भी दिख लिया। चिकन में से यार कढ़ाई च बनाओ ना एदी वादियां नहीं मिल सकदी, एदी वादियां सिर्फ कंदराली मिल सकदियां कने सुड़ गए ता आइया